हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसर्च टू ऑल पे। आज हम बात करने जा रहे हैं एस्टाकाइंड और एस्टाकाइंड डीएक्स सिरप के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ड्राई कफ और कफ सिरप्स को कैसे लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, इनके यूजेस क्या हैं और इनके साइड इफेक्ट्स क्या हैं। तो गाइज, इस वीडियो में मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाला हूँ। इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा और प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि हम आपके लिए मेडिसिन से रिलेटेड और भी जानकारी आप तक पहुंचा सकें। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं, आजकल मार्केट में कई कफ सिरप्स अवेलेबल हैं। उनमें से एक बहुत पॉपुलर ब्रांड है एस्टाकाइंड और एस्टाकाइंड डीएक्स सिरप। सबसे पहले बात करते हैं एस्टाकाइंड डीएक्स सिरप के बारे में। इसकी एमआरपी 71 रुपीज 50 पैसा है। एस्टाकाइंड डीएक्स सिरप लाइफ स्टार का बनाया हुआ प्रोडक्ट है और इसके अंदर डेक्स्ट्रोमेथार्पन हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, क्लोरफेनिरामाइन मेलेट 2 mg और फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg होता है। एस्टाकाइंड डीएक्स सिरप ओनली ड्राई कफ मीन्स सूखी खांसी में यूज होता है। अगर आपको फ्लू, सूखी खांसी, सामान्य जुकाम, सर्दी लग जाना, छींक आना, बहती नाक और दर्दनाक खांसी होना, अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम हो तो ये सिरप आप इजीली ले सकते हैं। चलिए बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में। इसे पीने के बाद आपको आलकस आ सकता है, चक्कर आ सकते हैं, पेट दर्द हो सकता है, दस्त या कब्ज की प्रॉब्लम हो सकती है और सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है। चलिए बात करते हैं एस्टाकाइंड सिरप के बारे में। इसकी एमआरपी 58 रुपीज 56 पैसा है। एस्टाकाइंड सिरप लाइफ स्टार का बनाया हुआ प्रोडक्ट है। इसके अंदर टर्ब्यूटालिन सल्फेट 1.25 mg, ब्रोमीहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg, ग्यूफेंसन 50 mg होता है। एस्टाकाइंड सिरप ओनली प्रोडक्टिव कफ मीन्स बलगम वाली खांसी में यूज होता है। अगर आपके सीने में जकड़न, सांस लेने में प्रॉब्लम, खांसी, कंधे के जोड़ों में दर्द, पीठ दर्द और सामान्य जुकाम होना, अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम हो तो ये सिरप आप ले सकते हैं। अब बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में। इसे पीने के बाद आपको बेचैनी हो सकती है, सीने में दर्द हो सकता है, पेट दर्द हो सकता है, चक्कर आ सकते हैं, उल्टी हो सकती है और स्किन रैशेस की प्रॉब्लम भी हो सकती है। चलिए इनके डोजेस के बारे में बात करते हैं। एडल्ट्स के लिए 2 चम्मच यानी 10 ml दिन में 3 बार आप ले सकते हैं। बच्चों के लिए 1 चम्मच यानी 5 ml दिन में 3 बार आप बच्चों को दे सकते हैं। अगर आप बच्चों को ये सिरप देते हैं तो 4 साल से ऊपर के बच्चों को ही दें। अगर आपको कंटिन्यू 3 हफ्ते या फिर 3 हफ्ते से ज्यादा खांसी होती है तो इससे आपकी बॉडी में टीबी के सिम्टम्स हो सकते हैं। अच्छा ये है कि आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। गाइस, ये सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत आसानी से मिल जाएंगे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो किसी भी पॉइंट पे अच्छी लगी हो तो या आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो लाइक, शेयर, कमेंट करे बिना मत जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।